Hey guys, how are you? Myself, Nitu Gupta from Analyst Bangalore. In this lecture, I'm going to discuss legal terms and phrases, which will help you to crack your law entrance exam. So let us begin. First is barrister. Barrister in United States. Lawyer is known as barrister. It means for the term lawyer, it is used as barrister in United States. Then in Great Britain, there are two tier bar. One is solicitor. Solicitor का काम क्या होता है? सारे legal tasks perform करने हैं, but they don't appear in the courts. Second is barrister. Barrister कौन है? जो court में appear होते हैं. Second term is basis. Basis means जो it's the original cost of an asset, which is used to determine the amount of capital gain tax upon its sale. There is an adjusted basis also, and which includes improvements, expenses, damages between the time the original basis is established and transfer sale of the asset. Is it clear? So this is the term basis. Next is battery. We have discussed earlier also, this is a crime. This is an offense. So battery, it is a crime, it is a basis for lawsuit as a civil wrong also if there is any damage. The term battery, it is coupled with assault, that is assault and battery. So battery is actual intention to strike someone. Aapki intention kya hoti hai? Harm karna. ठीक है. अगर if you are unintentional, आपकी कोई intention ही दूसरे person को harm करने के लिए, but you are negligent, careless, unintentional contact is not battery, no matter how the grave the harm. Next, beach bum trust provision. Beach bum trust provision में क्या है आपका? यहाँ पे beneficiary को trust से profit भी मिलता है, and that profit is equal to the amount he or she earns. Why the profit is given? उनकी intention क्या है? To encourage the beneficiary to work. Clear? So this was the beach bum trust provision. Bearer. Who is bearer? Who is holding some check, promissory note, bank, draft, any negotiable instrument. That is bearer. आप देखोगे negotiable instrument पे क्या लिखा होता है? Payable to bearer. Next is bearer paper. Any negotiable instrument, example bond, which is payable to whoever has the possession. Next, belief. So belief means convinced of the truth of a statement or allegation. So in common phrase you can say upon information and belief. So-called belief is passed only on unconfirmed information. So the person declaring the belief is hedging his or her bet as to whether the belief is correct. Is it clear? कि आपको किसी ने कोई statement दे दिया है and you are believing on his statement, that is a belief. Next, bench. सारे judges का as in this bench, particular judges in this bench, panel of judges हैं, तो that is a bench. The large, usually long and wide desk raised above the level of the rest of the courtroom at which judge or panel of the judges sit. That is a bench. Clear? Bench warrant. It means a warrant issued by the judge. और किस लिए issue होता है वो warrant? Judge क्यों issue करते हैं? To appear before the judge. उसके appearance के साथ even he sets the amount of bail to be posted. That is a bench warrant. Next, beneficial interest. किसी भी पार्टी का कोई राइट होता है किसी प्रॉफिट के लिए, डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, या किसी कॉन्ट्रैक्ट से या किसी ट्रस्ट से उसको कोई बेनिफिट मिल रहा है. एंड दिस बेनिफिशियल इंटरेस्ट, इट इज़ डिस्टिंग्विश्ड फ्रॉम द राइट ऑफ समवन लाइक अ ट्रस्टी और ऑफिशियल हु हैज़ रिस्पॉन्सिबल टू परफॉर्म टाइटल टू द एसेट बट डज नॉट शेयर इन द बेनिफिट्स. नेक्स्ट, बेनिफिशियल यूज़. बेनिफिशियल यूज़ में क्या है कि यू हैव राइट टू इन्जॉय द यूज़ ऑफ समथिंग. कोई भी आप लाइट, एयर, एसेस, वाटर को एसेस कर रहे हो, एनीथिंग दैट इज़ बेनिफिशियल यूज़. और वो भी उसका इवन दो द टाइटल टू द प्रॉपर्टी इन विच द यूज़र एग्जिस्ट और इज़ हेल्ड टू बी बाय अनदर, दैट इज़ बेनिफिशियल यूज़. बेनिफिशरी. Beneficiary is a person who receives assets or profit
फ्रॉम एन इस्टेट या किसी ट्रस्ट से मिल रहे हैं, इंश्योरेंस पॉलिसी से मिल रहे हैं, किसी से भी उसे कोई प्रॉफिट मिल रहा है, ही इज़ अ बेनिफिशियरी। नेक्स्ट बेनिफिट, बेनिफिट मीन्स एनी प्रॉफिट, एनी राइट और प्रिविलेज आपको मिल रही है थ्रू अ कॉन्ट्रैक्ट। वर्कर्स कंपनसेशन में अगर कोई बेनिफिट मिल रहा है थ्रू इंश्योरेंस पेमेंट, कोई फैटल एक्सीडेंट हो गया जॉब में तो कॉम्पनसेशन मिल रही है, इज इट क्लियर। इनकम टैक्सेशन में जो भी इकोनॉमिक गेन आ रहा है दैट इज़ अ बेनिफिट। फ्रिंज बेनिफिट, इवन इट इज़ अ पार्ट ऑफ कॉम्पनसेशन फॉर द एम्प्लॉयमेंट, ऑब्वियसली अदर देन सैलरी, इज इट क्लियर। टू गेन समथिंग, कि हम कहते हैं कि ये सेल इस पर्सन को बेनिफिट, सेल से इस पर्सन को बेनिफिट होगा, दैट इज़ अ बेनिफिट। नेक्स्ट बेनिफिट ऑफ काउंसल, जहाँ पे आपके पास अपॉर्चुनिटी है कि आप अपनी लीगल एडवाइस के लिए लीगल मैटर में अटॉर्नी को हायर कर सकते हो, पर्टिकुलरली जब आप कोर्ट में अपीयर हो रहे हो, यू आर अपेयरिंग इन अ कोर्ट। सो इफ समवन मेक्स एन अपीयरेंस और एग्रीज टू अ कॉन्ट्रैक्ट विदाउट बेनिफिट ऑफ काउंसिल, लॉयर वुड आइदर बी एसेंशियल और लीस्ट क्वाइट वैल्यूएबल। सो अगर वो अपने आप अपीयर हो रहा है तो वो खुद ही चैलेंज करेगा कोर्ट रूलिंग्स और द कॉन्ट्रैक्ट टर्म्स, इज इट क्लियर। नेक्स्ट बिक्वेथ, जहाँ पे आप अपनी प्रॉपर्टी, पर्सनल प्रॉपर्टी विल के अंडर दे रहे हो, दैट इज़ अ बिक्वेथ। बिक्वेस्ट, इट इज़ द गिफ्ट ऑफ पर्सनल प्रॉपर्टी अंडर द टर्म्स ऑफ विल। ये पर्सनल प्रॉपर्टी है, आप विल के अंडर उसका गिफ्ट कर रहे हो, दैट इज़ अ बिक्वेस्ट। नेक्स्ट बेस्ट एविडेंस रूल, बेस्ट एविडेंस रूल व्हाट डज इट मीन, means legal doctrine that original piece of evidence, particular document superior to copy, is it clear, superior to copy। So if original is available a copy will not be allowed as evidence in trial। अगर आपका ओरिजिनल एविडेंस है आपके पास तो आप पहले वही अपीयर कर कोर्ट में दिखाओगे, अगर नहीं है देन अ कॉपी विल बी एडमिटेड। BFP, व्हाट इज BFP? इट इज़ अ स्लैंग वर्ड यूज फॉर बोनाफाइड परचेजर। बोनाफाइड परचेजर मीन्स जो अगर पर्सन बोनाफाइडली मतलब गुड फेथ में परचेज कर रहा है, ही डज नॉट नो, सपोज मैंने एक प्रॉपर्टी है, मैंने कुछ में आई हैव सर्टन गुड्स, ज्वेलरी है, मैं कहीं से मैंने चोरी कर ली है वो ज्वेलरी। नाउ द थिंग इज़ दैट आई वॉन्ट टू सेल दैट ज्वेलरी। अब जिस थर्ड पर्सन को आई एम गोइंग टू सेल, ही बिलीव्स इन गुड फेथ, ही इज़ बोनाफाइड परचेजर, उसको मेरे ये नहीं पता कि मैंने चोरी की है, दैट इज़ अ बोना, और वो मेरे से खरीद रहा है, ही इज़ नोन एज द बोनाफाइड परचेजर एंड ही हैज़ पेड मी द फुल एंड फेयर प्राइस, इज इट क्लियर, दैट इज़ अ बोनाफाइड परचेजर। बाइस, किसी के फेवर में आप कोई डिसीजन दे रहे हो, बाइस कि आप उसकी तरफ, हम कह रहे जज है, जज ने उनको फेवर किया है, बाइस है कि उनकी तरफ बाइस है, जज शुड बी न्यूट्रल। बिड, आई होप सो एवरीबडी मस्ट हैव हर्ड दिस टर्म बिड, ये जनरली आपकी ऑक्शन के टाइम पे यूज़ होती है, ऑक्शन में ये यूज़ होती है जब लोग बिड कर रहे हैं, रेज कर रहे हैं, कोई और बिडिंग नहीं है तो वो हायर है, फाइनल हो जाता है। सो एन ऑफर टू परचेज विद अ स्पेसिफिक प्राइस स्टेटेड, इट इंक्लूड्स ऑफर ड्यूरिंग एन ऑक्शन इन विच पीपल कम्पीट बाई रेजिंग द बिड until there is no more bidding or contractors offer to contract to build a project or sell goods or services at a given price with usually the lowest bidder getting the job। bifurcate means
जज क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं. सिंपल मीनिंग डिवाइड. नाउ अकॉर्डिंग टू लॉ बाइफर्केट मीन्स कि कोई भी जज है, ही इज़ गिविंग एनी ऑर्डर, ही इज़ गिविंग एनी रूल, तो वो एक ही इशू पे दे रहे हैं. इन अ केस दैट कैन बी ट्राई टू अ कंक्लूजन, ठीक है, विदाउट ट्राइंग ऑल अदर एस्पेक्ट्स ऑफ मैटर. अब डिवोर्स केस है, डिवोर्स केस है, तो उसमें तो वो विदाउट हियरिंग एनी एविडेंस और मेकिंग अ रूलिंग ऑन सच इशू ऑफ मटीरियल मार्शल प्रॉपर्टी, चाइल्ड कस्टडी और स्पाउसल सपोर्ट, सारे वो छोड़ के सिर्फ एक ही डिसीजन दे रहे हैं, इसलिए दैट इज़ बाइफर्केट. बाइफर्केशन इट इज़ अ सेम थिंग कि डिवाइड एक्ट ऑफ जज इन डिवाइडिंग द इशूज बिफोर अ ट्रायल सो दैट वन इशू विल बी रूल्ड अपॉन बिफोर द हियरिंग एविडेंस ऑन द अदर इशू. बाइगैमी, आई होप सो बाइगैमी एवरीबडी नोज, मुझे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है. इन ब्रीफ आई विल एक्सप्लेन वॉट इज़ बाइगैमी. बाइगैमी मीन्स हैविंग टू वाइफ्स और टू हस्बैंड्स एट द सेम टाइम. हिंदू लॉ में अगर आप देखोगे बाइगैमी इज़ नॉट परमिटेड. अगर बाइगैमी है तो वो मैरिज वॉइड मैरिज है. इसलिए मैरिज इज़ अ वॉइड मैरिज. सो पर्सन शुड हैव वन स्पाउस एट अ टाइम. हाँ, अगर उसके एक स्पाउस की डेथ हो जाती है या आपने डिवोर्स ले लिया है, देन सेकेंड मैरिज कैन बी परफॉर्म. अदरवाइज बाइगैमी मैरिज थ्रू बाइगैमी इज़ वॉइड. ठीक है, सो कंडीशन ऑफ हैविंग टू वाइव्स और टू हस्बैंड्स एट द सेम टाइम. अ मैरिज इन विच वन ऑफ द पार्टी इज़ ऑलरेडी लीगल मैरिड इज़ बाइगैमस वॉइड एंड ग्राउंड फॉर एनुलमेंट. इज इट क्लियर? सो हैविंग सेवरल वाइफ्स एट अ टाइम इज़ कॉल्ड पॉलीगैमी. पॉलीगैमी में यहाँ पे आ गया, अगर सिर्फ काफ़ी वाइफ्स हैं एक ही टाइम पे, देन इट इज़ अ पोलोगैमी. और अगर ज़्यादा हस्बैंड्स हैं तो क्या है, पोली एंट्री. इज इट क्लियर? नेक्स्ट बाइलेटरल कॉन्ट्रैक्ट. बाइलेटरल कॉन्ट्रैक्ट में क्या है, जो पार्टीज टू एन एग्रीमेंट है दे एक्सचेंज देयर प्रोमिसज फॉर ईच अदर टू डू समथिंग इन द फ्यूचर. दैट इज़ बाइलेटरल कॉन्ट्रैक्ट. बिल, जिसको हम चेक भी कह देते हैं, जो कि साइन, जिसके साइन होते हैं, वो बैंक को कहते हैं कि किसी थर्ड पार्टी को ये मनी पे कर दूँ. दैट इज़ अ बिल. इज इट क्लियर? बिल ऑफ एक्सचेंज भी है. या कोई हम स्टेटमेंट बना रहे हैं कि तुमने मेरे कितने पैसे देने हैं. इज इट क्लियर? कोई पेपर मनी है, कोई लॉ सूट में आप लॉ सूट फाइल किया हुआ है, वहाँ पे क्या मनी पे करने हैं. ऑल दिस इज अ बिल. नेक्स्ट बिल ऑफ एक्सचेंज. बिल ऑफ एक्सचेंज, बिल ऑफ एक्सचेंज मीन्स वन पार्टी इन राइटिंग ऑर्डर्स अनदर टू पे अ सर्टेन अमाउंट टू थर्ड पार्टी. इट इज़ जस्ट लाइक अ ड्राफ्ट. इज इट क्लियर? बिल ऑफ लेडिंग. बिल ऑफ लेडिंग में क्या है, यहाँ पे जो शिपर है गुड्स का, ही रिसीव्स अ रिसिप्ट फॉर शिपमेंट टू अ पर्टिकुलर बायर, कि इसको करने हैं, उसको एक रिसिप्ट मिलती है. सो बिल ऑफ लेडिंग इट इज़ अ कॉन्ट्रैक्ट प्रोटेक्टिंग द शिपर बाय गारंटिंग पेमेंट एंड सेटिस्फाइंग द कैरियर दैट द रेसिपिएंट हैज़ प्रूफ ऑफ द राइट ऑफ द गुड्स. जो बिल ऑफ लेडिंग है, फिर वो बायर को भेजा जाता है बाय द शिपर अपॉन द पेमेंट फॉर द गुड्स एंड दस प्रूफ दैट रेसिपिएंट इज एंटाइटल्ड टू गुड्स वेन रिसीव्ड. दस इफ देयर इज़ नो बिल ऑफ लेडिंग देयर इज़ नो डिलीवरी. इज इट क्लियर? बिल ऑफ पर्टिकुलर्स, अगेन इट इज़ सम रिटन डॉक्यूमेंट ऑफ क्लेम्स की जो आपने क्लेम करना है डिफेंडेंट से लॉ सूट में. इज इट क्लियर? बिल ऑफ सेल. बिल ऑफ सेल मीन्स रिटन स्टेटमेंट है, रिटन, इट इज़ अ रिटन स्टेटमेंट अटेस्टिंग टू द ट्रांसफ़र ऑफ गुड्स पोजेशन और बिजनेस टू अ बायर. ये किस लिए यूज़फुल होते हैं? ये इसलिए यूज़फुल होते हैं कि हम ये शो कर सकें बायर के पास अब ओनरशिप है और क्या एक्चुअली परचेज किया गया. इज़ इट क्लियर? सो इट इज़ बिल ऑफ सेल. सो आई वाइंड अप माई लेक्चर ओवर हेयर. आई विल कम अप विद सम मोर लीगल टर्म्स एंड फ्रेजेज इन द नेक्स्ट सेशन. थैंक यू.